Hi guys, welcome back to Glow and Style. Today I am showing you 4 moisturizers under 500 rupees. All are super lightweight and perfect for this hot sweaty summers. So let's talk about this texture and benefits because feel matters a lot. So here are the 4 moisturizers. तो सबसे पहले है सो ट्रू का सेरामाइड मॉइस्चराइजर अंडर 399. दिस हैज़ अ जेल मिल्की टेक्सचर. इट डीपली हाइड्रेट्स बिकॉज इसमें सेरामाइड एंड हाइलोरॉनिक एसिड है. दिस इज ग्रेट फॉर ड्राई टू नॉर्मल स्किन एंड दिस इज अंडर 399. यू कैन सी द रिजल्ट ईजिली एब्जॉर्ब हो गया. सेकेंड है आपका डर्माकोका 5% नियासेरामाइड. यू कैन सी द टेक्सचर. दिस वन इज़ वेरी फ्लूइड लाइक मिल्क. इट ईजिली सिंक्स राइट इनटू योर स्किन एंड हेल्प करता है ऑयल कंट्रोल करने में, हाइड्रेशन देता है एंड परफेक्ट है कॉम्बिनेशन स्किन के लिए एंड अंडर है 499. नेक्स्ट है एक्वालॉजिका का मॉइस्चराइजर. इट्स लाइक अ मॉइस्चराइजर ऑन अ लॉली स्टिक. इसकी बहुत क्यूट सी पैकेजिंग है. इट हैज़ अ मिल्की जेल टेक्सचर जो बहुत इजीली ग्लाइड होता है और प्लस आपको 48 आवर ऑफ मॉइस्चराइजर देता है एंड स्किन बैरियर प्रोवाइड करता है. ये 499 का है. नेक्स्ट है आपका डॉक्टर सेथ का सेंटेला एंड नियासिनामाइड मॉइस्चराइजर. इसका मिल्की जेल फॉर्मूला है, बहुत ही एयरी एंड फास्ट अब्जॉर्ब होता है. ये ग्रेट है एक्ने एंड ऑयली प्रोन स्किन के लिए क्योंकि इरिटेशन को काम करता है और आपके डार्क स्पॉट्स को फेड अवे करता है. So whether you like milky gel or a mix of both, these moisturizer feels light and budget friendly.